एवरीवन, हाय, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक और न्यू चैलेंज जिसकी मुझे रिक्वेस्ट आई थी मेरे चैनल पे काफ़ी टाइम पहले। तो जिन जिन की रिक्वेस्ट आई थी सबके नाम मैं स्क्रीन पे यहाँ पर साइड में मेंशन कर दूँगी। सो मैं करने वाली हिकअप चैलेंज इन हिंदी, हिचकी चैलेंज। सो फर्स्ट टाइम होने जा रहा है मेरे चैनल पे। मुझे नहीं पता ये वीडियो कैसे बनाई जाती है और हिचकी मुझे आएगी भी या नहीं, कुछ नहीं पता। और मुझे सजेस्ट किया गया था कि आप कोई भी स्पाइसी चीज़ लेकर के उसे ट्राई कीजिएगा, उससे हिचकी आएगी। तो मैंने यहाँ पर स्पेशली आज ये मैक्रोनी बनाई है जो कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। इसमें मैंने रेड चिली भर भर के डाली है। तो आज देखते हैं, ट्राई करते हैं कि हिचकी मुझे आती है या नहीं। सो आप देख सकते हो ये देखने में ही कितनी ज़्यादा स्पाइसी लग रही है और मुझे तो देख के ही अभी से ही मुंह में पानी आ रहा है। बस देखते हैं कि मुझे हिचकी आती है या नहीं। तो ये चैलेंज अगर मैं जीत जाऊँ, हिचकी मुझे आ जाए, बेसिकली इसमें हिचकी आना है, हिचकी मुझे आ जाती है तो ये चैलेंज मैं जीत जाऊँगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और न्यू है तो, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना चैलेंज। तो मैंने मैक्रोनी बनाई है और ये पार्ट 1 हो सकता है। अगर आपको ऐसे ही और भी चैलेंज चाहिए तो आप मुझे बता सकते कॉमेंट सेक्शन में, और वहाँ पर ये भी बताइएगा कि मैं क्या चीज़ खाऊँ जिससे मुझे हिचकी आए। वैसे तो आज देख लेते हैं। तो पानी वगैरह मैंने कुछ नहीं लिया है क्योंकि पानी पीने से तो फिर हिचकी दब जाएगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं वाला चैलेंज। एंड मैक्रोनी बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। चलो मैं जल्दी जल्दी खा लेती हूँ, उसी से हिचकी आएगी। टेस्टी। बहुत सारे लोग जो ये वीडियो बना रहे हैं, मैंने काफ़ी सारे लोगों की वीडियो देखी है, उसके बाद ये वीडियो बना रही। तो बहुत सारे लोग जानबूझ के हिचकियाँ ले रहे हैं कि बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही। लेकिन आज मेरी वीडियो में इसमें मैं रियल दिखाऊंगी आपको कि हिचकी आती है या नहीं। मुंह भर गया बिल्कुल। अभी तक हिचकी का नामो निशान नहीं है और पानी पीने का मेरा मन कर रहा है कि पानी पी लो, क्योंकि ये जो सूखा है आइटम है ना, ये यहाँ पे फंस जाता है गले में। तो पानी पीने का मन कर रहा है, लेकिन पानी पी लिया तो हिचकी तो बिल्कुल नहीं आने वाली। मैंने काफ़ी खा लिया है। इतनी बची है अभी, जल्दी जल्दी इसको फिनिश कर लेती हूँ।
शायद हिचकी आ जाए। सो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं मेरी प्लेट, ये मेरी प्लेट बिल्कुल फिनिश हो गई है और मैंने सारी मैक्रोनी खा ली और प्लेट भर के मैक्रोनी थी। स्टार्टिंग मैंने आपको दिखाया था और मुझे हिचकी नहीं आई है, एक सिंगल हिचकी भी मुझे नहीं आई है। तो मेरे चैलेंज यहाँ पे कंप्लीट हो गया, मुझे हिचकी नहीं आई है। तो चलो मैं पहले पानी पी लेती हूँ, उसके बाद आपसे बात करती हूँ कि कैसा लगा। सब कुछ यहीं पे अटका पड़ा है, तो पानी पी लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। सो पानी पी लेती हूँ। तो भाई जिसे इसने आइडिया दिया था कि स्पाइसी चीज़ के साथ ये चैलेंज करो, हिचकी चैलेंज, कप चैलेंज, तो वो तो फेल हो गया चैलेंज। एक भी मुझे हिचकी नहीं आई है, सिंगल भी हिचकी आ जाती तो मैं हार जाती, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर लेती हूँ। मुझे हिचकी नहीं आई है। सब कुछ यहाँ पर फंस रहा था, जो सूखी चीज़ होती है सबको पता है, पानी से ही वो निकलनी पड़ती है, लेकिन वो फंस गया था यहाँ पर। फिर भी मुझे हिचकी नहीं आई। और खाना खाते वक्त हिचकी आ जाती है जब हम पानी नहीं पीते, लेकिन आज तो मैं ये सारा पूरी प्लेट खा गई, बट मुझे बिल्कुल भी हिचकी नहीं आई है और ये चैलेंज मैं जीत चुकी हूँ। अगर आपके दिमाग में कोई और चैलेंज हो यही वाला हिचकी का, कि मैं किस चीज़ को खा करके हिचकी वाला चैलेंज करूं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मुझे डकार आ गई पर हिचकी नहीं आई। सो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, ये गलत बात है। आप प्लीज़ चैनल भी सब्सक्राइब किया करो, बहुत मेहनत करती हूँ मैं, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब किया करो। कमेंट सेक्शन में मुझे बताया करो आपको वीडियो कैसी लगी, नहीं भी अच्छी लगी वो भी बताया करो कि क्यों नहीं अच्छी लगी, तो मैं थोड़ा बहुत सुधार करूँगी अपनी वीडियोज़ में। तो फ्रेंड्स मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर, लव यू। और कमेंट सेक्शन में बता देना मुझे कि आपको और कौन सा चैलेंज करवाना है। बाय।